अस्सलामुअलैकुम। ईद के दिनों में एक मगरबी सिलसिला वतन अज़ीज़ को मुतासर करता नज़र आ रहा है, जिसके सबब से मुल्क के मुख्तलिफ वस्ती और शुमाली इलाकों में ईद से पहले और ईद के दिनों के दौरान भी बादल बनने के इम्कानात मौजूद होंगे, जो महदूद इलाकों में बारिश का सबब भी बनेंगे। लेकिन बदकिस्मती से इस दौरानिए में प्री मानसून हवाओं की भरपूर सपोर्ट नहीं होगी, इसलिए वसी पैमाने पर बारिश हो इसका इम्कान नहीं है। इस बारे आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। गुज़श्ता 24 घंटों के मौसम पर नज़र डालें तो वतन अज़ीज़ के बेशतर मकामात पर मौसम खुश्क और गर्म रहा। कोह सुलेमान से मुल्क बलोचिस्तान और पंजाब के इलाकों में बादलों की तश्कील हुई, जो एक दो जगहों पर बारिश का सबब बनी। इसके अलावा खुशदार और आसपास के इलाकों में भी बादल तश्कील पाए, लेकिन किसी खातिर खा बारिश का सबब ना बन सके। 24 मई को आने वाले मिट्टी के तूफ़ान के जो असरात थे वो हमें कल सिंध में मिट्टी की तह की सूरत में देखने को मिले, जिसके सबब से जो सूरज की किरणें थीं वो काफ़ी हद तक कम रहीं। सुबह के औकात में सेटेलाइट तस्वीर पर नज़र डालें तो वतन अज़ीज़ के बेशतर मकामात पर मतला साफ़ है। ज़्यादातर इलाकों में कोई खातिर खा बादल देखने को नहीं मिल रहे, लेकिन मगरबी इलाकों में बाज़ मकामात पर हल्के फुल्के बादल नए मगरबी सिलसिले के पहुँच चुके हैं और कुछ मकामात पर अभी भी जो मिट्टी की तह है वो देखने को मिल रही है। काफ़ी हद तक कम हो चुकी है, लेकिन फिर भी इसके आसार अभी भी देखे जा रहे हैं। यहाँ पर आप ईरान अफ़गानिस्तान के इलाकों पर नए मगरबी सिलसिले के बादल देख रहे हैं। ये सिलसिला पिछले सिलसिले से तो काफ़ी बेहतर है, यानी ये मोतदिल शिद्दत का है, लेकिन इस दौरानिए में प्री मानसून हवाओं की सपोर्ट नहीं होगी, इसलिए जो हालात पिछले सिस्टम में बने थे उस तरह के हालात आपको इस सिलसिले में देखने को इंशाअल्लाह नहीं मिलेंगे। अगर मौसमी सिस्टमों पर बात करें तो इस वक्त जो मगरबी सिलसिला है वो पाकिस्तान के मगरब में अफ़गानिस्तान के इलाकों पर मौजूद है, जिसका सर्कुलेशन पंजाब के वस्ती इलाकों पर तश्कील पाने जा रहा है। एक सर्कुलेशन इस वक्त यहाँ पर राजस्थान के इलाकों पर भी मौजूद है, एक सर्कुलेशन यहाँ पर बांग्लादेश और भारत के मुल्क के इलाकों पर, और एक सर्कुलेशन खलीज बंगाल में देखा जा रहा है। लो प्रेशर एरिया इस वक्त यहाँ पर भारत के जो जनूबी इलाका जाते हैं यहाँ पर अभी भी मौजूद है, जो कि डिप्रेशन की हालत तक गया था, अब अपनी शिद्दत खोकर लो प्रेशर हालत में अभी भी मौजूद है, और यहाँ पर एक शेयर जोन भी देखने को मिल रहा है। एंटी साइक्लोन की बात करें तो इस वक्त ये बहिर अरब के जो जनूबी इलाका जाते हैं यहाँ पर मौजूद है। एक सर्कुलेशन यहाँ पर ओमान और यूएई के आसपास ज़रूर मौजूद है, लेकिन इसको कोई भरपूर नमालूद हवाओं की मदद हासिल नहीं है, जिसके सबब से यहाँ पर किसी भी खातिर खा मौसमी हलचल की तवक्का नहीं है। एक और मगरबी निज़ाम इस वक्त सीरिया और इराक़ के इलाकों पर मौजूद है, जो कि 2 या 3 जून से मुल्क के शुमाली इलाकों को मुतासर करेगा। अगर बात करें हम ITCZ की तो ITCZ इस वक्त जो है वो यमन और ओमान के कुछ इलाकों को मुतासर करते हुए भारत के वस्ती इलाकों से बांग्लादेश को मुतासर करके आगे की तरफ बढ़ रही है। मानसून बहिर अरब में काफ़ी एडवांस है, और इसके जो बहिर अरब की शाख है वो तकरीबन जो वस्ती इलाके जाते हैं इनको कवर करके भारत के जनूबी इलाकों को मुतासर करते हुए बांग्लादेश के इलाकों तक पहुंच चुकी है। ये मानसून मज़ीद एडवांस होगा और तवक्का है कि वक्त से पहले ही ये जो बहिर अरब के इलाके हैं इन इलाकों को मुतासर कर लेगा, लेकिन इसके जो असरात हैं इस यहाँ पर जो खलीज बंगाल की शाख है उसके आगे बढ़ने में अभी फ़िलहाल कुछ वक्त लगेगा, लेकिन 4-5 जून से यहाँ सर ज़्यादातर हवाएं जो हैं वो ज़्यादातर खुश्क आ जाएंगी, जिसके सबब से यहाँ पर मानसून की जो शिद्दत है उसमें कमी रहने के इम्कानात मौजूद हैं। और यहाँ पर एक और बात भी आपको आगाह करता चलूँ कि आने वाले दिनों के दौरान जापान और आसपास के मकामात पर समुद्री तूफ़ान बनने के इम्कानात मौजूद हैं, जिसके सबब से हमारे खित्ते की जो ज़्यादातर हवाएँ होंगी वो उन इलाकों की तरफ जो है वो मुंतकिल हो जाएंगी, जिसके सबब से यहाँ पर जो है वो ज़्यादातर हवाएँ जो खुश्क आ जाएंगी। ये हवाएँ जो है वो मानसून को रोकने में अहम किरदार अदा करेंगे, और ये सूरत हाल जून के दूसरे हफ्ते के अख्ताम तक रह सकती है। तीसरे और चौथे हफ्ते में जाकर ये जो खुश्क हवाएं हैं ये अपने अख्ताम को पहुंच सकती हैं। उसके बाद मानसून आगे बढ़ता नज़र आएगा, लेकिन जो 3 जून से लेकर 10-11 जून तक मानसून में कोई बढ़ोतरी देखने को नहीं मिलेगी। ये जहां पर पहुंचेगा वहां पर ही रुक जाएगा। इस बारे आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। यही सूरत हाल होगी कि ईद के दिनों में मगरबी सिस्टम तो मौजूद होगा, लेकिन मानसून हवाएं प्री मानसून हवाएं इसको ना तो खलीज बंगाल से सपोर्ट कर रही होंगी, ना ही बहिर अरब से कोई मदद हासिल होगी, जिसके सबब से जो बारिशें हैं वो कम रहेंगी। यहाँ पर जनूबी इलाकों में तो खातिर खा बारिश का कोई इम्कान नहीं होगा, जिसमें कराची समेत सिंध के इलाके
इलाके शामिल हैं। जनूबी पंजाब के ज़्यादातर इलाकों में बारिश का इम्कान नहीं होगा, लेकिन वस्ती और शुमाली पंजाब, खित्ता पठवार, पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर के इलाकों पर मगरबी सिलसिला मौजूद होगा, तो इसके असरात से बादलों की तश्कील होगी और महदूद मकामात पर बारिश ईद के दिनों में भी देखने को मिलेगी। अगर हम आज की सूरत हाल पर नज़र डालें तो पहले बलूचिस्तान पर बात करते हैं। बलूचिस्तान के बेशतर मकामात पर आज भी किसी खातर खा मौसमी हलचल की तवक्को नहीं है, लेकिन मगरबी सिलसिला पहुँच चुका है, जिसके असरात से यहाँ पर बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें दालबंदीन, खारान, क्वेटा, पिशीन, नोशकी, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला के इलाके शामिल हैं, ज़ियारत, योब, सुराब के इलाके शामिल हैं, खुजदार रीजन। इन इलाकों में बादल बनने के इम्कानात मौजूद होंगे। जहां पर थंडर सेल ताकतवर रहे वहां बारिश के साथ ही आलाबारी का सबब भी बन सकते हैं। मिट्टी के तूफानों का इम्कान भी मौजूद रहेगा, लेकिन सैली इलाकों में फिलहाल किसी खातर खा बारिश का इम्कान नहीं है। सिंध के कुछ मगरबी इलाकों में इनके असरात देखने को मिल सकते हैं, लेकिन बाकी ज़्यादातर मकामात पर किसी खातर खा मौसमी हलचल की तवक्को नहीं। यहाँ पर जो है वो सर्कुलेशन मौजूद है, जिसके असरात से जनूब मशरकी, कुछ मशरकी पंजाब के इलाके और मशरकी सिंध के इलाकों में यहाँ पर अगर कोई बादल बनते हैं और इन इलाकों को मुतासर करते हैं तो यहाँ पर एक दो जगहों पर बारिश देखने को मिल सकती है। बाकी पंजाब के वसी पैमाने पर किसी खातर खा मौसमी हलचल की तवक्को नहीं है। नमी का तनासब मामूल से ज़्यादा है तो हब्स की कैफियत रहेगी। दर्जा हरारत भले मामूल से कम रहेंगे, लेकिन ज़्यादातर मकामात पर हब्स की कैफियत बने रहने के इम्कानात मौजूद हैं, जो कि आपको गर्मी का एहसास दिलाएगी। इसके अलावा खित्ता पठवार के इलाकों में शाम रात तक कुछ बादल दाखिल होने का इम्कान मौजूद है, जो महदूद इलाकों में बारिश का सबब बन सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 27 और 28 मई के दरमियान में बारिश के इम्कानात काफ़ी बेहतर हैं। लंडी कोतल, तूरखम, पाड़ा चिन्नार, वजीरिस्तान, तूरखम के इलाके शामिल हैं। इसके अलावा चित्राल, कलाम, मलम जब्बा, नारान, कागान, पिशावर के इलाके शामिल हैं। मानसहरा, मिंगोरा, टांक, इन इलाकों में बादल बनने के इम्कानात मौजूद रहेंगे। दोपहर के बाद से शाम तक जो आंधी और गरज चमक के साथ कहीं हल्की, कहीं मुतदल तो कहीं तेज़ बारिश का सबब बनेंगे। कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के इलाकों में फिलहाल आज दिन के दौरान तो किसी खातर खा मौसमी हलचल की तवक्को नहीं है, लेकिन यहाँ पर 27 से लेकर 31 मई के दौरान में बादल बनने, बारिश का इम्कान मौजूद रहेगा। और ईद के दिनों में भी पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और शुमाली पंजाब, खित्ता पठवार के इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद होंगे। बहुत से मेंबर्स का सवाल था कि जो हालात 24 मई को देखने को मिले, क्या दोबारा इस तरह की सिचुएशन बन सकती है? तो मोहतरम मेंबर्स, आपको शुरू में आगाह किया है कि जो हालात हैं वो उस तरह बनते नज़र नहीं आ रहे, क्योंकि जो 24 मई को तो थे वो यहाँ पर जो है वो प्री मानसून हवाएं शिद्दत के साथ जो है वो पहुँच रही थी, सर्कुलेशन भी मौजूद था, जिसके सबब से इन इलाकों में शदीद मौसमी हालात देखने को मिले, जिसमें जो काबिल ज़िक्र इवेंट है वो काली आंधी है, जो कि पंजाब के ज़्यादातर इलाकों को मुतासर करने के साथ साथ भारत के कई इलाकों में भी देखने को मिली और इसका असर हमें सिंध के इलाकों में भी देखने को मिला। मगर इस तरह की सूरत हाल अब बनने के इम्कानात नहीं हैं। एक तो यहाँ पर बारिश हो चुकी है, जो मिट्टी थी वो अब बैठ चुकी है, उससे मिट्टी का तूफान बनने का इम्कान नहीं है। दूसरा, जो प्री मानसून हवाएं हैं उनकी सपोर्ट हासिल नहीं है, जिसके सबब से भी उस तरह की सूरत हाल बनने के इम्कानात नहीं। लेकिन अगले 2 दिनों के दौरान यानी 27 और 28 मई के दौरान सिंध और जनूबी पंजाब के इलाकों में बादल बनने के इम्कानात मौजूद हैं, क्योंकि सिस्टम जो है वो यहीं से गुजरेगा, तो इन इलाकों में बादल बनने का इम्कान मौजूद होगा, जो आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का सबब बनेंगे। यहाँ पर कोई खातर खा बारिश नहीं हुई तो यहाँ पर मिट्टी के तूफान चलने के इम्कानात मौजूद हैं, लेकिन उस तरह की तरह उस दिन की तरह अंधेरा छा जाए, इसके इम्कानात फ़िलहाल काफ़ी कम ही दिखाई दे रहे हैं।